हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। आज मैं आपके लिए एक वीडियो लाया हूँ और वो वीडियो एक ख़ास वीडियो है। मैं लाया हूँ एक वेपराइज़र। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये सुपर वेपराइज़र करके है। तो ये सुपर वेपराइज़र है, ये स्टीम लेने के लिए है और इसका मैं आज अनबॉक्सिंग करूँगा। ये जो सुपर वेपराइज़र है ये मैंने 200 रुपीज़ में मेडिकल से परचेस किया। आप ये ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं। ये यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका कीमत 250 249 यहाँ पे कीमत है। मैंने ये मेडिकल स्टोर से 200 रुपीज़ में लिया है और ये बहुत अच्छा है। मैं इसके पहले भी यूज़ करता था, बट ये अब नया कंपनी का थोड़ा अलग प्रोडक्ट है, वो यूज़ करके देखूँगा। और ये प्रोडक्ट आपको यूज़ करना है तो आप डॉक्टर की सलाह से ही आपको इसको लेना है। यानी ये स्टीम जो है वो हम इनहेल करते हैं, तो ये इनहेल करना आप डॉक्टर की सलाह से ही लेना है। तो मुझे मेरा डॉक्टर ने जो रिकमेंड किया था, तो वो सुबह एक बार और शाम को एक बार, ऐसे 2 टाइम उन्होंने स्टीम लेने बोला है, इनहेल करने बोला है। और ये 2 या 3 मिनट तक ये करना है। ये एक इलेक्ट्रिक का वेपराइज़र है और उसमें 230 वोल्ट एसी सप्लाई यूज़ होता है। तो वो इसमें प्लेन वाटर डाल के आपको ये यूज़ करना है। अब यहाँ पर कॉशन दिया है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो ये कॉशन में ऐसा लिखा है कि डू नॉट टिल्ट व्हेन इन यूज़, यानी इस्तेमाल करते समय इसको हिलाना नहीं है, स्टडी रखना है। एक टेबल पे आप रखिए, चाहिए ऐसे टेबल पे रख के आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और इसमें लिखा है ऐसा कि इसमें सॉल्ट नहीं यूज़ करना है, प्लेन वाटर आपको यूज़ करना है। दूसरा इसमें ऐसा लिखा है कि इसमें आरओ वाटर नहीं यूज़ करना है। तो आप सादा जो वाटर टैप का पानी आता है वो इसमें डाल के ही आपको यूज़ करना है। और इस पर एक मैक्सिमम लेवल बताया जाता है। तो मैक्सिमम लेवल पे ही पानी भरना है, उसके ऊपर भरना नहीं। उसके अंदर एक कॉइल रहता है, मैं आपको बताता हूँ वो क्या है। और यहाँ ये जो प्रोडक्ट है वो चिल्ड्रन जो है, आपके घर में बच्चे हैं, उनके हाथ में नहीं देना है, ये आप खुद यूज़ करना है। तो ये सब इंस्ट्रक्शंस था इसमें, कॉशन। अब चलिए हम अनबॉक्सिंग करते हैं। तो देखिए ये वो प्रोडक्ट है, बॉक्स मैंने बाजू में रखा है। ये वो प्रोडक्ट है, आप देख सकते हैं, ये पैकिंग है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर एक मैक्सिमम लेवल करके यहाँ है, तो यहाँ तक आपको पानी भरना है। और ये जो आप यहाँ से स्टीम आती है, तो ये स्टीम से के नज़दीक ऐसे यहाँ पर आप लेंगे तो आप इनहेल कर सकेंगे ये स्टीम। और यहाँ पर एक ये जो ऊपर का कवर है ये ऐसे ओपन होता है। और आप देख सकते हैं कि ये एक कॉइल है, ये कॉइल में से इलेक्ट्रिक सप्लाई जाता है। तो वाटर का लेवल मैक्सिमम यहाँ यहाँ तक आएगा। अगर आप भरेंगे, आप देखेंगे तो यहाँ तक फिल हो जाएगा। और नॉर्मल वाटर यूज़ करना है। 2 से 3 मिनट आप ये करेंगे तो आपका जो स्टीम इनहेलेशन हो जाएगा। और आपको कुछ भी साइनस का प्रॉब्लम है या आपको नसल जो है वो क्लीन करना है, वो इससे हम कर सकते हैं। तो इसका डेमो मैं आपको बताऊंगा थोड़ा देर में, तो आप देखते रहिए। हम इसमें पानी भरते हैं। देखिए मैंने ये इलेक्ट्रिकल सप्लाई यहाँ पर लगाया है और अब हम इसमें पहले पानी भरेंगे, आपको मैं बताता हूँ। अब ये यहाँ पर मैक्सिमम लेवल है, यहाँ तक ही पानी भरना है। तो ठीक है,
ये मैक्सिमम लेवल तक मैंने पानी भरा है। अब मैं ये यहाँ पर इसको कनेक्ट करता हूँ। अब ये मैंने फिट किया। फिट करने के बाद मैं इसे ऑन करता हूँ। चलिए मैंने ऑन कर दिया। देखते हैं ये कितने मिनट में स्टीम प्रोड्यूस करता है, देखते रहिए। तो अब 2.5 मिनट हो गए हैं। इसमें से अभी थोड़ी हल्की सी स्टीम आ रही है। चलिए देखते हैं अभी। अब ये पूरी तरह से स्टीम प्रोड्यूस कर रहा है। देखिए मैं स्टीम ले रहा हूँ। स्टीम लेते समय अगर आप कोई टॉवल लेंगे या कोई कपड़ा लेंगे तो उससे ज़रा ज़्यादा आप स्टीम अच्छी तरह से इनहेल कर सकते हैं। अब मैं ये ले रहा हूँ स्टीम। बिल्कुल 1 या 2 मिनट या 3 मिनट तक ये लेना है। उसके बाद इसको स्टॉप करना है। चलिए ये स्टीम तो अच्छी तरह से प्रोड्यूस कर रहा है। ये प्रोडक्ट मुझे अच्छा लगा। ये रिव्यू में मैं इसको 5 में से 4 रेटिंग दे दूंगा। बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। अब फ़िलहाल मैंने 1 मिनट तक स्टीम इनहेल किया है। इसका बहुत फ़ायदा है, तो आप इसे ज़रूर इस्तेमाल कीजिए। और आप परचेस कर सकते हैं इसे मेडिकल स्टोर में से। तो मैंने भी वहाँ से लिया है। आपको लिंक अगर चाहिए डिस्क्रिप्शन में तो मैं ऑनलाइन परचेस का भी दे दूँगा। और इसे ये प्लेन वाटर में यूज़ करना है, ना ही इसमें सॉल्ट, ना ही कुछ नहीं डालना है। एज़ पर इंस्ट्रक्शन करना है और आपको लेना है डॉक्टर की सलाह से। तो आज तक के लिए इतना ये वीडियो। उसके बाद मैं आपको इसका बाद में इसका कितना कैसा चलता है क्या है ये रिव्यू दे दूंगा 1-2 महीने के बाद। तो समझ में आएगा कि ये प्रोडक्ट कितने अच्छी तरह चला, क्योंकि इसमें एक वाटर में कॉइल है, उसमें से इलेक्ट्रिसिटी जाती है और वहाँ से वो पानी गर्म होके उसका स्टीम ये नोज़ल में से यहाँ से बाहर आता है। तो इतना ही आज के लिए। बस मेरे चैनल को आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और ऐसे मैं वीडियो बनाते रहूँगा। चलो मिलते हैं हम अपने मेरे एक नए वीडियो में। आज तक के लिए बस इतना ही।